नमस्कार दोस्तों, क्या आप परेशान हैं बार बार होने वाली सूखी खांसी से? तो पहले समझिए कि सूखी खांसी हमें होती क्यों है। आयुर्वेद में वात, पित्त और कफ के असंतुलन को ही सूखी खांसी कहा गया है। खांसी दो तरह की होती है, एक बलगम युक्त, एक सूखी खांसी। सूखी खांसी के चलते हमारे गले में खराश होती है, बहुत दर्द होता है और दवाइयाँ खाने के बावजूद भी सूखी खांसी ठीक नहीं होती। लेकिन कुछ ऐसे आसान से घरेलू नुस्खे हैं जिन्हें अगर आपने अपना लिया तो आपकी सूखी खांसी की परेशानी में आपको राहत मिल सकती है। और वो नुस्खे कौन से हैं, बता रहे हैं हकीम सुलेमान खान साहब। 100 ग्राम तो आप लीजिए बादाम का गोंद, पंसारी के यहाँ भी मिलता है, दवा फरोशों के जो कच्ची दवाएं बेचते हैं उनके यहाँ मिलता है। तो 100 ग्राम ये ले लीजिए और 20 ग्राम पीपलें आपके जो किचन के गरम मसालों में, पीपला मूल जिसे कहते हैं, इतनी लंबी लंबी होती हैं, 1 सवा इंच की, 20 ग्राम इसमें ये मिलाएं और पाउडर बनाएं। और ये पाउडर 2 ग्राम, 1 से 2 ग्राम या तो ऐसे ही खा लें, वैसे ऐसा खाया नहीं जाता, चिपक जाता है मुंह में। तो दूध में मिला के, पानी में मिला के, शहद में मिला के दिन में 1 बार चटाया करें। ऐसे ऐसे खाते ना, उंगली से लेके ज़बान पे ऐसे खाया करें, ठीक होना मुमकिन है। ऐसे ही तमाम बीमारियों के असरदार घरेलू उपायों को जानने के लिए आप हकीम सुलेमान जी के इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल हकीम सुलेमान पर जरूर आएं। बिहार से हैं भोला प्रसाद जी, स्वागत है आपका। हेलो जी सर जी, बताइए आपका सवाल क्या है। डायबिटीज के हम पेशेंट हैं और हम हकीम साहब से मिलना चाहते हैं। तो हकीम साहब क्या उसका समाधान। आपकी उम्र क्या है? उम्र है हमारी अधिक, लेकिन हमारा नतनी के है, उसका उम्र होगा 25 साल। ठीक है जी। एक शेर याद आ रहा है मुझे, पेश कर देता हूँ आपके सामने कि चंद कलियां निशात की चुनकर, निशात खुशी को कहते हैं, चंद कलियां निशात की चुनकर मुद्दतों महवे यास रहता हूँ। एक होती है आस और एक होती है यास, यानी आस का विलोम यास है। चंद कलियां निशात की चुनकर मुद्दतों महवे यास रहता हूँ। तुझसे मिलना खुशी की बात सही, तुझसे मिलकर उदास रहता हूँ। और मुलाकात बड़ी मुश्किल है। देखिए, एक तो मैं प्रैक्टिस नहीं करता, बस ये टीवी चैनल के ज़रिए आपको मशवरे देता हूँ। और डायबिटीज़ में मुलाकात की ज़रूरत नहीं, डायबिटीज़ अच्छी नहीं होती। अभी तक किसी के पास ऐसा कोई नुस्खा नहीं जो आप ठीक हो जाएं। लेकिन डायबिटिक लोग वही दवा खाते रहें जो वो खाते हैं, अच्छी दवा है, लेकिन वो दवा और ना बढ़ जाए, रोग और ना बढ़ जाए और डायबिटीज़ स्थिर रहे। वो दवा खाते हुए आप जैतून का सिरका 3 छोटे चाय के चम्मच पानी मिला के दिन में 2 बार खाने के बाद लिया करें, तो आप हमेशा सेहतमंद जिंदगी गुजार सकते हैं। जी, इसी के साथ पहले कॉलर हैं इंदौर से कर्नल वर्मा जी, स्वागत है आपका। नमस्कार जी नमस्कार। आदाब हकीम साहब। आदाब, जय हिंद वर्मा साहब, खुश आमदीद। कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ वर्मा साहब, आप फरमाएं, कैसे हैं आप और आपके घर वाले? सब दुआ है आपकी और कुछ आपके नुस्खों की वजह से सब दुरुस्त है, तंदुरुस्त है, माशाल्लाह। एक सवाल था मेरा, वो ये था कि जैसे
एक रोग होता है जो पैरों के पंजे जो होते हैं ना ऊपर साइड में, जिसे बेउची कहते हैं, और ये उंगलियों में भी होती है ये, और इसका अंग्रेजी दवा में कोई इलाज नहीं होता है। अच्छा, कैफियत क्या होती है? कैफियत दाने दाने से होते? नहीं, जैसे नासूर तरीका रहता है वो, और खुजली होती है उसके अंदर मुसलसल। ठीक है, ठीक है। और कुछ कहना है आपको? हाँ साहब, कहना है ना, जी। ये जो निरोगी लोग जो होते हैं वो जैतून का सिरका कम से कम कितना क्वांटिटी में ले सकते हैं, और ज्यादा से ज्यादा कितना ले सकते हैं आप? 3 टाइम तो बताते हैं, 30 बूंदे, और अगर इससे ज्यादा लेना चाहें तो। ठीक है जी जी जनाब, आपके सवाल भी खूब होते हैं और इससे भी लोगों को बड़ी मालूमात हो जाती है। निरोगी लोग 2-3 चम्मच एक बार बस दिन में लिया करें, और रोगी लोग एक दिन में 3 बार भी ले सकते हैं, 3-3 चम्मच, बस इतना काफ़ी होता है। और जो आपने सवाल किया नाखूनों के पास जो खुजली सी एलर्जी होती है, एक्जिमा का एक वो है, एक्जिमा का ही वर्जन है, और यूनानी में इसका इलाज है। और इलाज भी ऐसा है कि इसका नुस्खा है पूरा, और इसकी तैयारशुदा मेडिसिन भी आती है। तैयारशुदा मेडिसिन है हुस्न सुलेमानी, हमारी दवा है, और ये ज़्यादातर मर्दों के काम में आती है। तो ये इसमें ये भी सलाहियत है कि इस तरह के रोग को भी अच्छा कर पाती है। जी, यूपी से हैं सिमरन, स्वागत है आपका। नमस्ते मैम। जी नमस्ते नमस्कार। डॉक्टर साहब। आदाब। नमस्ते डॉक्टर साहब। आदाब, आपके पूरे घर वालों को आदाब अर्ज़। डॉक्टर साहब, ऐसा है कि मैंने वो गोंद मोरिंगा और अलसी और वो होता है खाने का सोडा, तीनों मिलाकर मैं मतलब स्किन प्रॉब्लम के लिए आपने बताया था, मैं यूज कर रही हूँ। और जैतून का सिरका स्वस्थ रहने के लिए मैं यूज कर रही हूँ डॉक्टर साहब, कि हमेशा स्वस्थ रहूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मेरा 47 एज हो गया है, तभी कोई चीज बीमारी नहीं है, अभी बस स्किन का ही प्रॉब्लम है, काले काले दाग वाले और खुजली वाले। तो डॉक्टर साहब, और ये है मेरी परेशानी, जैसे लाइटिंग के रास्ते लाइटिंग करने में इतनी प्रॉब्लम होती है कि लाइटिंग के नाम पर ही डॉक्टर साहब मेरा एकदम शरीर कांप जाता है कि मैं लाइटिंग जाऊं नहीं, बहुत ज्यादा दिन भर उसी दर्द के वजह से दर्द बना रहता। मैं डॉक्टर साहब, मैं चाहती हूँ कोई घरेलू नुस्खा बता देता अच्छा रहा, क्योंकि अभी मैं आप बताए थे जैतून का नमक एक बार, तो उस नमक को डॉक्टर साहब मैंने प्राइस को पता किया, 2000 का 150 ग्राम आ रहा है। फिलहाल इस समय पैसा मेरे पास डॉक्टर साहब नहीं है, इसी वजह से डॉक्टर साहब चाहते कोई ऐसा नुस्खा बता जो मुझे तो लाइटिंग के रास्ते इतनी प्रॉब्लम हो गई लाइटिंग करने में कि मैं क्या बताऊं, बस रो नहीं पा रही हूँ डॉक्टर साहब, बस थोड़ा सा हेल्प कर दीजिए। समझ गया। ठीक है, ठीक है। अच्छा देखिए, ये जो आपकी मेथी है, मेथी का दाना लें और पाउडर बना लें, ठीक है, और इसका आधा चम्मच मेथी दाना 1 गिलास गरम पानी में मिलाएं, खूब गर्म पानी होना चाहिए, और 2 चम्मच आपको लेना है ये जो आपका आता है अरंडी का तेल, आसान भाषा में कहते हैं अरंडी का तेल, मेडिकल स्टोर पर मिलता है कैस्ट्रॉल ऑयल के नाम से। ये 2 चम्मच पिए ऐसे चम्मच से, छोटे चाय के चम्मच, और ये गरम गरम मेथी वाला पानी मिला हुआ खूब गरम गरम पिए, चुस्कियाँ लेके। दिन में 1 बार आप ये लेना शुरू करें, आपको फ़ायदा मुमकिन है। करनाल से हैं प्रेम मेहता जी, स्वागत है आपका। जी बताइए आपका सवाल क्या है। हाँ जी, मेरा सवाल ये है कि मैं साइकिल पर जा रहा था, तो जैसे ही
टक्कर लगी तो मैं पीठ के बल गिर गया। तो फिर MRI कराई, उसमें मतलब कोई फ्रैक्चर तो है नहीं। तो यहाँ गर्दन के नीचे एक दबी हुई है नस, और डिस्क के नीचे जो है वो नस दबी हुई है। कितनी उम्र है आपकी? मुझे प्रॉब्लम ये आ रही है जी। उम्र बता दीजिए और क्या प्रॉब्लम आ रही है जी? आपकी एज कितनी है, आयु? डिस्क के नीचे भी मतलब नस दबी हुई है, MRI में आया हुआ है सारा। जो तो आप कहें तो MRI वगैरह में आपको। अच्छा, आपकी उम्र क्या है? आपकी उम्र क्या है? अब आपको तकलीफ क्या है? तकलीफ मुझे सिर्फ एक तो हाथ जो है ना, पंजे, हाँ, हाथ के पंजे, ये सुन है। ठीक है। जैसे कंधों में ना नस दब गई है ना, हाँ, गिरने से, तो ये हाथ के पंजे जो है ना वो सुन है। और आपकी उम्र क्या है? 69। ठीक है जी। हाँ देखिए, ये तो एक्सीडेंट हुआ, और बगैर एक्सीडेंट के भी ये होता है लोगों के साथ। कभी ज़्यादा वज़न उठाने से, कभी झटका लगने से। ये एक आम बीमारी है, और बहुत अच्छा किया कि MRI करा लिया। अगर नहीं भी कराते, आप अपनी कैफियत बताते, तो मेरी MRI आपके बयान के अनुसार हो जाती है। तो वैसे भी बताते तो ये आपके 4-5 हज़ार रुपये बच जाते। अच्छा देखिए, एक एक्सरसाइज बता रहा हूँ और एक दवा का नाम बता रहा हूँ, वो आप लें और वज़न बिल्कुल ना उठाएं। एक एक्सरसाइज, एक दवा। देखिए, एक गोंद आता है, गोंद सियाह, इसे काला गोंद भी कहते हैं। ये नकली बहुत मिलने लगा है, असली लेना है। काला गोंद भी कहते हैं, गोंद सियाह भी कहते हैं। कड़वा बहुत होता है, और नकली उससे भी ज़्यादा मिलता है। ये ऐसे 15-16 रुपये रोज़ की दवा है आपकी। गरीब आदमी भी कर सकता है, इसलिए मैं बार बार इसको तफसील से बताता हूँ, विस्तार से बताता हूँ कि लोग समझकर इसको असली लें और इस्तेमाल करें। कैसा ही दर्द हो, जोड़ों का हो, नसों का हो, डिस्क का हो, बॉडी का हो, इससे हमने फ़ायदा होता हुआ देखा। ये रॉ मटेरियल है, यानी कच्ची दवा है, एक गोंद है। आधा ग्राम सुबह खाना है, आधा ग्राम शाम। ये पाउडर बना लें, पाउडर बनाया ना लें, नकली ना लें सबसे ज़्यादा, और आधा ग्राम शहद में मिला के, मलाई में मिला के एकदम खा लें। कड़वा बहुत होता है। और पानी पी लें या बगैर चर्बी का दूध पी लें। मुंह कड़वा रहे तो फिर कोई चीज़ खा लें, क्योंकि मुंह कड़वा बहुत हो जाता है। या गोलियां बनाकर भी ले सकते हैं, आधा ग्राम की। देखिए, फ़ायदा तो आपको करेगा 5-7 दिन बाद, लेकिन ये 100 ग्राम ख़त्म होने से पहले रोग मुक्त होना मुमकिन है। एक्सरसाइज देखिए ये है, ऐसे सीधा बैठे मेरी तरह, और ये कान इससे मिला है। ये एक्सरसाइज 1-1 मिनट करके दिन में 3 बार या 4 बार करें, यानी 3-4 मिनट करना है आपको। एक तो ये एक्सरसाइज एक साथ कोई नहीं कर सकता, और एक ये पूरी तरह, देखिए मैं कर रहा हूँ ना, ये थोड़ी यहाँ तक आ जाती है और यहीं देखना है। ये 3-4 मिनट करें, आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।